नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अपने YouTube चैनल डॉक्टर सोनू मेडिकल दोस्त में। मैं डॉक्टर सोनू आज आपको बताने वाला हूँ डीजीप्लेक्स सिरप के बारे में, जिसका यूज किया जाता है गैस्ट्राइटिस की समस्या में। और अगर आपकी पाचन क्रिया सही नहीं है तब भी आप इस सिरप का यूज कर सकते हैं। वीडियो चालू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल डॉक्टर सोनू मेडिकल दोस्त को सब्सक्राइब करें। वीडियो को एंड तक देखें। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और कमेंट्स करना ना भूलें। और मेरा जो पहला चैनल था डॉक्टर सोनू मेडिकल दोस्त, वह किसी कारण बंद हो गया है, इसलिए मैंने दूसरा चैनल बनाया है डॉक्टर सोनू मेडिकल दोस्त। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल डॉक्टर सोनू मेडिकल दोस्त को सब्सक्राइब जरूर करें। आइए अब बात कर लेते हैं डीजीप्लेक्स सिरप के बारे में। यह सिरप आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पर आसानी से मिल जाता है और इस सिरप को लेने के लिए आपको किसी भी डॉक्टर के पर्चे या पर्ची की ज़रूरत नहीं पड़ती है। यह आपको दो वेरिएशन में मिल जाता है, एक 100 ml एंड एक 200 ml। ये मेरे पास जो है ये 200 ml है और इसकी एमआरपी जो होती है वो होती है 158 रुपये, लेकिन यह आपको 130 135 रुपये में मिल जाता है। और इसमें जो साल्ट पाए जाते हैं वो पाए जाते हैं एल्मोस एंड पेप्सिल लिक्विड। इसमें दो प्रकार के साल्ट पाए जाते हैं। अगर आप इस सिरप का 10 ml लेते हैं तो एमलोस 62.5 mg जाता है और पेप्सिन आईपी 20 mg जाता है। कुल मिलाकर 82.5 mg दोनों साल्ट चले जाते हैं 10 ml में, अगर आप इसे 2 बार लेते हैं सुबह शाम। इस सिरप का यूज जो किया जाता है वो किया जाता है पाचन क्रिया को सही करना। मान लीजिए आपको पाचन क्रिया की समस्या है, जिसके कारण आप एक टाइम खाना खाते हैं और दूसरे टाइम खाना नहीं खाते हैं और आपको खट्टी खट्टी डकारें आती हैं, जिसके कारण पेट में भारीपन, पेट फूलना, बदहजमी या कब्ज की शिकायत हो जाती है और भूख ना लगना और गैस्ट्राइटिस की समस्या हो जाती है, तो आप डीजीप्लेक्स सिरप का यूज कर सकते हैं। क्योंकि यह सिरप भूख बढ़ाता है और जो आपको बदहजमी, भारीपन, पेट फूलना या गैस की समस्या रहती है, यह उसको ख़त्म करता है। इसका यूज करने का जो तरीका होता है वो होता है, जैसे आपने खाना खाया है तो खाने के बाद आपको यह सिरप 10 ml लेना है। सुबह दोपहर शाम आप इस सिरप का यूज कर सकते हैं। और जो आपको गैस्ट्राइटिस की समस्या है या आपकी डाइजेटिव क्रिया खराब हो रही है, पेट में कब्ज हो जाती है, पेट में भारीपन है या आपको खट्टी खट्टी डकारें आती हैं, तो उसका यह सबसे अच्छा सिरप है। इसमें आपको एक टैबलेट मिल जाती है, जिसका यूज आपको इसमें पीसकर करना है। आप टैबलेट को अच्छी तरह से पीसकर इस सिरप में डाल लें और फिर जब भी आप इस सिरप का यूज करें तो आसानी से हिलाकर इस सिरप को पिए। ये इसमें दो टैबलेट निकल जाती हैं। इसमें ये दो टैबलेट निकलती हैं, आपको यह बारीक पीसनी है और इस सिरप में मिलानी है। और आप जब भी इस सिरप का यूज करते हैं तो आप अच्छी तरह से इसे हिलाकर पिए। इस सिरप पर भी लिखा रहता है हाजमा करे आसान। डकारे, पेट में भारीपन, पेट फूलना, बदहजमी, गैस की समस्या, भूख न लगना, अगर आपको ये समस्याएं हैं तो आप डीजीप्लेक्स सिरप का यूज कर सकते हैं। अगर आप इन सब समस्याओं से परेशान हैं तो आप अपने डॉक्टर की सलाह या फार्मासिस्ट की सलाह के अनुसार डीजीप्लेक्स सिरप का यूज कर सकते हैं। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो आप हमारे चैनल डॉक्टर सोनू मेडिकल दोस्त को सब्सक्राइब करें, चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और कमेंट्स करना ना भूलें।